अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू YBR की दुनिया। तो आज ही हमारे पास ये चीज़ है और हम इसकी अब करेंगे अनबॉक्सिंग। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि ये है क्या चीज़। तो ये है जी यामाहा YBR 125 के जो हैं रॉकर आर्म्स, जिसके ऊपर वो टैपर्स लगते हैं ना। तो जो जिसके ऊपर टैपर्स लगते हैं तो उसको रॉकर आर्म्स कहते हैं। तो ये उसमें इसमें वो चीज़ें हैं, इसमें 2 पीस मैंने मंगवाए हैं। तो मैंने ना अपने बाइक में ना वो डलवाने हैं। तो मसला क्या होता है इनका, तो मैं आपको बता दूं कि ये जब घिस जाते हैं ना, आपको दिखाऊंगा कि कौन सी जगह घिसती है। जब ये घिस जाते हैं तो ना बाइक जो है ना वो थोड़ा अंडर पावर सा ना फील होने लग जाता है, और थोड़ा सा ना मतलब बाइक जो है ना वो पिक अपनी ना अच्छी तरह नहीं पकड़ता जैसे इसको पकड़नी चाहिए। तो ऐसा फील होता है जैसे ना कि जो है ना क्लच प्लेट्स वो थोड़ी वीक हो गई हैं। तो अभी देखते हैं इसके साथ रॉकर आर्म के साथ मैंने कैम शॉफ्ट होती है साथ, उसके साथ ही चलती है, तो उसको भी मैंने चेंज करवाना है। तो पहले वो मैंने कैम शॉफ्ट ली थी, तो मैंने कहा शायद मसला हल हो जाए। तो इससे आवाज़ भी वो टिक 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 की आवाज़ आने लग जाती है बहुत ज़्यादा अगर ये ख़राब हो जाए और कैम शॉफ्ट ख़राब हो जाए। तो मैंने खाली वही लगाई थी कैम शाफ्ट। तो उससे क्या हुआ कि मेरा बाइक ना बहुत ही बिल्कुल ही बैठ गया। मतलब रेस देते तो बाइक के RPM ऊपर जाते ही नहीं थे, बहुत आहिस्ता आहिस्ता है, बहुत आहिस्ता, मतलब बाइक बिल्कुल ना स्पीड पकड़ता ही नहीं था। तो मैंने फिर दोबारा ओरिजिनल केम लगवा ली। तो उन्होंने कहा कि आप रॉकर आर्म्स और जब केम दोनों चेंज करवाएंगे तो बाइक सेट हो जाएगा। तो अब मैंने ये मंगवा ली हैं। तो अब देखते हैं कि क्या सेट होता है या नहीं, बाइक सेट होता है या नहीं होता। अब हम इसको जो है वो खोलते हैं। अच्छा, जो अनबॉक्सिंग करने का ना एक अलग ही मज़ा होता है, चाहे वो छोटी कितनी छोटी चीज़ हो, लेकिन जो मज़ा आता है ना वो बड़ा अलग ही होता है। तो अब हम इसको खोलते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. तो ये जी हमने जो है ये खोल लिया है, और अब इसका हमें पता नहीं है कि इसमें से अब क्या निकलता है। तो उम्मीद है कि जो मैंने चीज़ मंगवाई है वही निकलेगी। हाँ, मैंने 2 रॉकर मंगवाए हैं और देखते हैं अब बिस्मिल्लाह करते हैं। आप भी दुआ करें कि सेम चीज़ निकले। तो ये जी इसकी पैकेजिंग थी कुछ, तो इसके अंदर से निकालते हैं हम इसको। पहले हाथ से चेक कर लेते हैं कि क्या चीज़ लग रही है। तो लग तो जी वही चीज़ रही है। अब हम इसको निकालते हैं। और ये रहे रॉकर आर्म्स, और ये देखें यामाहा के जो हैं वो जेन्युइन रॉकर आर्म्स हैं। तो आपको ये दिखाता हूँ मैं आपको, ये चेक करें, ये होते हैं जी रॉकर आर्म्स। तो जब ये जगह जो है ना वो लग लग के जब घिस जाती है ना, तब ये आवाज़ भी करते हैं, और इनसे फिर ना बाइक के परफॉर्मेंस में भी कमी आती है। तो उम्मीद है कि हमारा बाइक ना बिल्कुल सेट हो जाएगा। तो आपको मैं बताऊंगा कि ना मुझे इसका फ़र्क क्या फ़ील हुआ, मुझे ना इसके लगाने के बाद कोई फ़र्क फ़ील हुआ या नहीं हुआ। तो इससे आपको फ़ायदा होगा। अगर आपके बाइक में कोई ऐसी कंडीशन आ रही है तो आप भी इसको ना चेक करवा सकते हैं। तो आप ये देखें, बहुत ही क्वालिटी यामाहा की तो वैसे क्वालिटी अच्छी है। तो जो लोग केयर नहीं करते हैं ना, असल में मैंने सेकेंड हैंड लिया है, तो जो लोग मोबाइल वगैरह साइड टाइम पे चेंज नहीं करवाते तो उस इसलिए ना ये चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, वरना ये जल्दी ख़राब होती नहीं चीज़ें। तो अभी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, चलिए। तो ये है जी हमारा रॉकर आर्म। तो आप इसको देख सकते हैं, ये चीज़ होती है, इसको रॉकर आर्म कहते हैं। और यहाँ पे जो है टैपर लगते हैं। तो ये छोटी सी वीडियो थी, पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और यार कर दो सब्सक्राइब, 2000 करवा दो, इतनी देर हो गई है यहीं पे लटकाया हुआ मुझे। तो 2000 तो कर दें यार, कोई मसला नहीं है। तो ये छोटी सी वीडियो थी, पसंद आई तो चैनल को लाइक करें, और चैनल को नहीं वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अल्लाह हाफिज़।